खांसी होती कैसे तुम्हें पता है? आओ मैं बताता हूँ कैसे होती है ये खांसी। दरअसल जब भी हमारे कोई मुंह के रास्ते में या कोई फेफड़े के रास्ते में कोई धूल वूल घुसने की कोशिश करती है या कोई वायरस घुसने की कोशिश करता है तो फिर हमारा दिमाग एकदम से जाग जाता है। तो फिर दिमाग फेफड़ों को ऑर्डर देता है कि भाई अंदर कोई घुस चुका है। फिर हमारा दिमाग फेफड़ों को बोलता है कि ये जो भी घुस रखा है इसे लात मार के बाहर निकाल। इसके बाद जो अंदर होता है वो किसी रॉकेट की स्पीड से भी कम नहीं है। हमारे फेफड़े बहुत सारी हवा भर लेते हैं और फिर गले का रास्ता एकदम से बंद होता है। गले का रास्ता एकदम से खुलता है। फिर हमारे फेफड़े कहते हैं खांसो, इतनी जोर से खांसो कि बाढ़ आ जाए, और फिर सारा अंदर का कचरा बाहर निकल जाता है। अब पता चला ऐसे होती है ये खांसी। अब सब्सक्राइब भी कर लो।